हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। तो लौटा हूँ फिर एक नए वीडियो के साथ जिसमें कि मैं रिव्यू करने वाला हूँ ये ब्लूटूथ स्पीकर का, जो कि है डीवूम ब्रांड का। और मैंने इसे मंगाया था अली एक्सप्रेस से। इसकी ऑडियो क्वालिटी इतनी लाजवाब है कि आपको क्या बताऊँ, मैं मजबूर हो गया ये रिव्यू करने पे। तो इसमें है क्या, इसकी 40 वाट्स की आउटपुट है, 10,000 mAh की बैटरी है, और आपको क्या चाहिए जो कि आपको प्लस 12 आवर्स का प्लेबैक टाइम देती है। मैं इसका ऑडियो टेस्ट भी आपको दिखाऊंगा और साथ में इसकी अनबॉक्सिंग भी। हालांकि अनबॉक्सिंग मैं पहले कर चुका हूं, लेकिन फिर भी एक बार आपको दिखाना चाहता हूं ताकि आपको पता चल सके कि कंपनी ने इसकी पैकेजिंग कैसे करी थी। तो ये रहा हमारा मेन बॉक्स। इसके अंदर 2 और बॉक्सेस हैं और ये रहा टॉप पे डीवूम का ब्रांडिंग। और ये 2 बॉक्सेस, ये बूम बॉक्स प्रो मॉडल का ब्रांडिंग। देखते हैं इसे कि एसेसरीज बॉक्स में 3.5 mm का जैक मिल जाता है, एक माइक्रो यूएसबी चार्जिंग केबल, और ये रहा हमारा मेन यूनिट। तो फटाफट से इसके सारे स्पेसिफिकेशन आपको बताता हूँ। फ्रंट पे आपको एक फुल रेंज का स्पीकर मिल जाता है जो कि यहाँ पे है, और इस साइड आपको मिल जाता है एक सिलिकॉन ट्यूटर, और सेंटर पे आपको मिल जाता है पैसिव रेडिएटर। सेम कॉन्फ़िगरेशन आपके बैक साइड पे भी आपको मिल जाता है। और इसकी 10,000 mAh की जो बैटरी है, और इसे आप एज अ पावर बैंक यूज़ कर सकते हो। तो ये रहा इसका इनपुट आउटपुट सेक्शन। अच्छे से दिखाता हूँ आपको। ये रहा एक यूएसबी टाइप है जिससे कि आप अपने फ़ोन को चार्ज कर सकते हो और भी मोबाइल डिवाइसेस को। और ये रहा इसका इनपुट माइक्रो यूएसबी 2.0 जिससे कि आप इसकी यूनिट को चार्ज कर सकते हो। और ये रहा 3.5 mm का इनपुट जिससे कि आप इसे प्ले कर सकते हो। तो अब इसके टॉप पैनल में देखते हैं इसके कंट्रोल पैनल को कि क्या क्या दिए हुए हैं। सबसे पहले आपको मिल जाता है पावर स्विच। उसके बाद आपको मिल जाता है TWS पेयरिंग, जो कि है क्या मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। उसके बाद ब्लूटूथ। उसके बाद आपको मिल जाता है एक प्ले पॉज बटन, और उसके बाद वॉल्यूम डाउन एंड वॉल्यूम अप। और ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे लाइट्स, ये बैटरी इंडिकेटर है। और आपको किसी वक्त बैटरी का लेवल जानना हो तो आपको बस प्रेस करना है वॉल्यूम अप, और आपको पता चल जाएगा कि इसकी बैटरी कितनी है। तो अब मैं करूँगा इसका टेस्ट थोड़ी ही देर में। और ये स्पीकर जो है ये वाटर प्रूफ है, मीन्स स्प्लैश प्रूफ है। इसकी रेटिंग जो है IPX5 दी गई है, और साथ ही डस्ट प्रूफ भी है। और बस देखते हैं, बातें तो बहुत सारी हैं। चलिए फटाफट से करते हैं इसका टेस्ट और इसे ऑन किया जाए। चलो अब ये ऑन हो चुका है। इसे कनेक्ट करता हूँ अपने ब्लूटूथ डिवाइस के साथ। और प्ले करता हूँ एक नो कॉपीराइट सॉन्ग। तो जैसा कि गाइस मैंने आपको कहा था वीडियो में कि आपको बताऊंगा TWS पेयरिंग क्या है, तो वो है ये। आपको बस इसे ऑन करना है, और जो मैंने आपको बटन दिखाया था TWS पेयरिंग का, बस उसे प्रेस कर देना है। जिस डिवाइस से कनेक्ट है उस डिवाइस पे आप पेयर करोगे तो बहुत ही सही रहेगा।
बस अब ये दोनों डिवाइस पेयर हो चुके हैं और ये जो हमारा है ये एज अ लेफ़्ट चैनल काम करेगा, जो कि जिससे कि हमने पहले कनेक्ट किया था, और ये जो हमारा है ये एज अ राइट चैनल की तरह काम करेगा। तो अब इसे प्ले करते हैं। सो गाइस, कैसा लगा आपको वीडियो और इसका ऑडियो टेस्ट? अब बहुत ही लोगों के मन पे रहता है कि कितने की पड़ी, तो इसकी प्राइसिंग डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चेक कर लेना। और फिर मिलूँगा किसी नए वीडियो के साथ, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। तब तक के लिए गुड बाय एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।